आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आता है, यानी आपके मोबाइल में कोई भी म्यूजिक प्ले करते हैं, यानी फिर किसी का कॉल आता है तो आपके मोबाइल का स्पीकर नहीं बजता है। खास आपके लिए वीडियो है और आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल पर नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसका बहुत सारा रीज़न हो सकता है, इसलिए आपके लिए वीडियो में 2 ऐसे तरीके बताएंगे कि आप अपने पुराने वाले मोबाइल का आवाज़ ला सकते हैं। इसके लिए सबसे पहला तरीका, अपने मोबाइल में सेटिंग को ओपन कर लेंगे और ओपन करने के बाद साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करेंगे और साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करने के बाद बहुत तरह का वॉल्यूम देखने को मिलेंगे। रिंग स्टार और सभी वॉल्यूम को फुल कर देना है। फुल कर देने के बाद भी आवाज़ नहीं आ रहा है तो दूसरा तरीका अपनाना होगा। अपने मोबाइल को रीसेट करना होगा। बहुत बार ऐप होता है कि छोटे मोटे सॉफ्टवेयर, इसके रीजन का कारण हमेशा मोबाइल का आवाज़ नहीं बजता है। मोबाइल को रीसेट करने के लिए सिंपली सेटिंग को ओपन कर लेंगे और सेटिंग को ओपन करने के बाद सेटिंग सर्च पर क्लिक करेंगे और सेटिंग सर्च पर क्लिक करने पर रीसेट सर्च करेंगे और रीसेट सर्च करने के बाद स्क्रॉल करेंगे और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर बैक एंड रीस्टार्ट पर क्लिक करेंगे। बैक एंड रीस्टार्ट पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद बैक ऑफ एंड रीस्टार्ट पर क्लिक करेंगे और इस पर सिंपली क्लिक कर फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन मिलेगा। सिंपली आप अपने मोबाइल को रीसेट कर लेना है, लेकिन ध्यान रहे कि सारे डेटा को सुरक्षित रख लेने के बाद ही रीसेट करें।